रोज एक नवी वीडियो लैके तुहाडे सामने हाज़र हो गए हैं। इन्फिनिक्स हॉट 14 प्रो G90 प्रोसैसर लग्या है, बड़े कमाल दी 3 कैमरे पिछे लाइट दित्ती ने, फ्रंट डिस्प्ले बड़ा डाढ़े दित्ते ने, एमोलेड नहीं दित्ता ने। उस तो बाद गेमिंग प्रोसैसर है G19। उसके बाद बहुत ही कमाल की पिछली लुक बनाई है इन्होंने, फ्रंट कैमरा है क्या मज़ा आ गया है। फास्ट चार्जिंग दी है इसमें 33 वाट की, 120 हर्ट्ज से इसकी है। और क्या कमाल का सेट बनाया है, जिस भी किसी ने भी लेना है बहुत कमाल का सेट है। फ्रंट इसका कैमरा 32 मेगापिक्सल है और बैक इसका 108 मेगापिक्सल कैमरा है। आज इसके साथ वीडियो को इजाज़त दीजिए। ओके, खुदा हाफिज़।